इस टोयोटा प्रीमियो की बैक वाली डोलकी के अंदर जो इनसाइड फ़िल्टर हैं वो बिल्कुल टूट चुके थे, लेकिन किसी ने इस तरह किया कि ये जो फ़िल्टर आपको नज़र आ रहे हैं इस नीचे वाली पिक्चर में, सारे फ़िल्टर्स बीच में से निकाल लिए, इसका ऑपरेशन करके और यहाँ पे सिंपल डोलकी लगा दी, जिसकी वजह से गाड़ी का साउंड बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब था। साउंड की वेलोसिटी पूरी तरह से नहीं निकल रही थी और बहुत ही गंदी बैड आवाज़ आ रही थी। हम इसको रिप्लेस कर रहे हैं, रिप्लेस करके इसमें अपनी ओरिजिनल इसकी बोल्ट टू बोल्ट जेन्युइन डोलकी जो कि टोयोटा के अपने ओरिजिनल सैम्बल के साथ है। अगर मैं क्लियर करके आपको दिखाऊं तो ये इसका अपना मार्का भी लगा हुआ है, ये इंस्टॉल कर रहे हैं। इंशाल्लाह गाड़ी की साउंड भी बेहतर हो जाएगी। ये आवाज़ आपके सामने है, इसके अंदर अभी भी फ़िल्टर टूटे हुए हैं, तो कोशिश किया करें अगर ऐसी कंडीशन में आपकी गाड़ी का साइलेंसर आ जाए तो उसको रिप्लेस करवाया करें, उसको रिपेयर ना करवाया करें। ये आपकी गाड़ी के साउंड पे बहुत अफेक्ट करता है।